अगर है अपनी सेहत से प्यार तो करें सब्सक्राइब माय उपचार और बेल आइकन दबाएं हर दिन हेल्थ टिप्स पाने के लिए। हेलो, मैं डॉक्टर रवीश हूँ। मैं आपको इस बदलते मौसम में होने वाली सबसे कॉमन बीमारियाँ सर्दी खांसी के बारे में बता रहा हूँ। ये या तो इन्वायरमेंट में मौजूद पॉलन ग्रेन्स या डस्ट से होती हैं, जिनसे हमें अक्सर एलर्जी होती है सभी लोगों को, या ये वायरल होती हैं जो सेल्फ लिमिटिंग होती है। तो इनमें आपको कुछ सावधानियां बरतनी है। जैसे आप जब भी बाहर जाएं तो आपका जो भी श्वास द्वार है, मुंह या नाक, उस पर साफ कपड़ा रखें, या ज़्यादा धूल वाली जगह पे जाएं तो मास्क लगाएं। और अगर आपको सर्दी खांसी है तो इसके लिए सबसे बेहतरीन इलाज ये है कि आप गार्गल करें या स्टीम इनहेलेशन करें। विधि ये है कि आप पानी उबालें, हल्का नमक डालें उसमें, या कफ सिरप डालें 1 चम्मच, और उसको सुबह शाम गार्गल करें। या एक पॉट में पानी उबालें, अपने सिर पे एक तौलिया रखें और उसका स्टीम इनहेलेशन लें। ये दोनों तरीके अगर आप सुबह शाम करते हैं तो ये आपको किसी भी एक्सटेंसिव थेरेपी, एंटीबायोटिक या और किसी भी चीज़ से बेहतर रिजल्ट देंगे, क्योंकि ये बीमारियां एलर्जिक या सेल्फ लिमिटिंग होती हैं जो अपने आप 2-4 दिनों में ठीक हो जाती हैं। तो आप ऐसा करें और अपने अगल बगल जो स्नीजिंग कफिंग कर रहे हैं उन्हें भी ये सलाह दें या उनसे दूर रहें। अपने चेहरे पर मास्क लगाएं, खासतौर से बच्चों को इससे दूर रखें। धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।